प्यारे बहनों और भाइयों, मेरा नमस्कार स्वीकारो। देखिए, आज हम आपके लिए बता रहे हैं कि मनुष्य को किस पाप के कारण स्थावर या पशु पक्षी आदि योनि मिलती हैं। तो देखिए, धर्म ग्रंथों के अनुसार या आधार पर प्रमाणित होता है कि कर्मों के अनुरूप फल भोगने के लिए स्थावर शरीर आदि प्राप्त होता है। यानी जो जैसा कर्म करेगा उसी के आधार पर योनि निर्धारित की हैं। जैसे मनुष्य अपने अत्यधिक शारीरिक पाप कर्मों से स्थावर यानी शरीर प्राप्त होता है। स्थावर में आप वृक्ष, पहाड़ आदि योनि आती हैं। और वाणी के अत्यधिक पाप कर्मों से यानी जो बोलने वाले मनुष्य के अलावा कोई भी आदमी होता है, वो वाणी के दोष से पशु पक्षी योनि प्राप्त करता है। जो मनुष्य योनि में गूंगे लोग होते हैं, वो मनुष्य योनि तो प्राप्त कर गए हैं, लेकिन उनको वाणी में त्रुटि का योग प्राप्त हुआ है। इसका मतलब ये है कि कुछ थोड़ा सा मन में सोचने की शक्ति दे दी, लेकिन वाणी से नहीं बोल सकते, तो वो पशु पक्षी योनि से बच गया, मनुष्य योनि प्राप्त हो गई, लेकिन फिर भी वाणी पर रोक लगा दी है। तो कुछ कम पाप होते हैं, तब जो है गूंगा मनुष्य पैदा होता है। और शारीरिक से मैंने आपको बता दी है कि वृक्ष, पहाड़ आदि स्थावर योनि प्राप्त होती हैं। और मन के द्वारा किए गए अत्यधिक पाप से चांडाल आदि योनि प्राप्त होती हैं। आप समझ लीजिए। इसीलिए भाई और बहनों, ज़्यादातर आप जो कोई कर्म करें, जो हमको दिया है जैसा भी, हम उसके अनुरूप हम जो है अपना आचरण करें और किसी से कोई गलत वचन ना बोलें। यानी अब समझ लीजिए कि स्मृति वचनों से भी वृक्ष आदि शरीर में भोक्ता का भोग यतन सिद्ध होता है। स्थावर शरीर भी भोग यतन है, यानी वो बहुत अत्यधिक पाप कर देता है, तब स्थावर योनि प्राप्त होती है। उससे कम थोड़ा पाप करता है तो पशु पक्षी योनि प्राप्त होती है, तो उसकी वाणी पर रोक लग जाती है। इसी रीति से वृक्ष आदि में भी यदि चेतना है तो उसमें भी यानी धमनियाँ की उत्पत्ति का होना स्वीकार होगा। तो मेरा कहने का मतलब यह है कि जो आत्मा होती है वो कर्मों के कारण पाप और पुण्य भोगती है। इसीलिए वाणी से भी कभी भी हमें कटु वचन नहीं बोलने चाहिए, हमें उसी के आधार पर दंड आदि मिलता है। भाई, वाणी मनुष्य योनि में मिल रही है, आप सोच लीजिए। और इस मनुष्य योनि में जो गूंगे स्त्री या पुरुष पैदा होते हैं, उनके थोड़े कम पाप थे, तो जो है उन्होंने मानसिक जो है कोई पाप नहीं किया था, वाणी से किया था, उसको मनुष्य योनि मिल गई। और जिन लोगों ने वाणी के द्वारा अत्यधिक पाप किए हैं और उसमें मन भी संग्रहित था, वहाँ पशु पक्षी आदि योनि दे दी गई है। तो भाई और बहनों, मैं आपसे एक ही बात कहना चाहता हूँ कि यदि आप मनुष्य योनि में हैं तो अपनी वाणी का सदुपयोग करें, आँखों का सदुपयोग करें और कानों का सदुपयोग करें, हाथों का सदुपयोग करें और अपने पैरों का भी सदुपयोग करें। अब इनका मतलब मैं आपके लिए बता दूं, वाणी से हमें कभी कटु वचन ना बोलें, असत वचन ना बोलें। आँखों से हम जो देखने लायक चीज़ है उसको ही देखें, पाप पूर्ण कोई भी वस्तु को न देखें।
कानों से हम भगवान का श्रवण मनन करें और गाली गलौच या बुरी बातों या बुरी संगत की बातों को ना सुने। और हाथों से हम वो कर्म करें जो दूसरे के लिए सुखदायक हों या सहायता में हम किसी के हाथ बढ़ावें। पैरों के लिए हम यदि उपयोग करें तो हम पाप करने के लिए हम अपने पैरों से ना जाएं। जैसे मान के चलिए हमें किसी आदमी से दोष हो गया है, हम उसको मारने के लिए या काटने के लिए जा रहे हैं, तो हमारे पैर ही तो ले जा रहे हैं, वहाँ हमें नहीं जाना चाहिए। तो अब सबका जो राजा होता है वो मन होता है। अब हम कहीं जा भी नहीं रहे हैं, हम किसी को देख भी नहीं रहे हैं और हम किसी की बुरी बातों को सुन भी नहीं रहे और किसी वाणी से भी बुरा नहीं बोल रहे हैं, लेकिन खाट में लोटे लोटे सोते सोते मन के द्वारा भी पाप बना लिए जाते हैं। तो इसीलिए हमें मन पे कंट्रोल करने के लिए हमें एक तत्व का अभ्यास करना चाहिए। यदि हम एकांत में रहते हैं तो हमें मन को कंट्रोल करने के लिए, जैसे मैंने ये बिंदी लगा रखी है, इस पर आप ध्यान केंद्रित करिए, अभ्यास करिए। इसको त्राटक बोलते हैं। और एक मंत्र का यानी ओम या गायत्री का जाप एक टक करिए तो आपका ध्यान केंद्रित हो जाएगा और हमारा मन पापों की तरफ नहीं जाएगा। तो भाई और बहनों, मैं तो एक ही बात कहना चाहता हूँ, आपको पाप से बचने के लिए अष्टांग योग में जाना पड़ेगा, अच्छे ग्रंथों को पढ़ना पड़ेगा, अच्छे लोगों की संगत करनी पड़ेगी, सज्जनों की संगत करनी पड़ेगी और ऐसे ग्रंथ पढ़िए जिनमें सत्य वचनों का आलंबन किया गया हो। जैसे 4 वेद हैं, 6 शास्त्र हैं, वशिष्ठ है, महारामायण है, गीता है, विचार सागर है, ब्रह्मसूत्र है। इन ग्रंथों को पढ़ने से आपकी, या उपनिषद पढ़िए आप, तो इन ग्रंथों को पढ़ने से आपकी बुद्धि बिल्कुल निष्पक्ष न्याय करने में सहायक होगी और समझने में भी सहायक होगी कि हम अच्छा कर रहे हैं या बुरा कर रहे हैं, या हमें क्या नहीं करना चाहिए। इस तरह की हमें तर्कपूर्ण बातों से हमारी आत्मा संग्रहित करेगी और हम आत्मा के गुण को लेंगे तो कभी गलत काम नहीं करेंगे। तो मेरा आज कहने का जो अर्थ है वो यही है कि हमें, मतलब कहने का, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए और किससे पाप से क्या योनि मिलती है, मैंने आपको ये बताया है। तो कहने का मतलब हमें कुछ भी पाप नहीं करना है, अपना साधारण जीवन जीना है। इसी में सार है, इसी में सब कुछ है। और हमको फिर मनुष्य योनि मिलेगी और उत्तम कर्म करेंगे, फिर इस मनुष्य योनि मिलेगी। तो बस मेरा इसी के साथ नमस्कार स्वीकार हो।